नमस्कार दोस्तों, ये देखिए लाल कनेर। ये इस समय नवरात्रि के समय खूब खिला है और गर्मियों में भी धूप में खूब खिलता है। तो आप इसे गर्मी के ऋतु में लगा सकते हैं और बहुत सुंदर देखने में लगता है। इसकी खुशबू भी बहुत अच्छी आती है और ये इस समय नवरात्रि में पूजा के लिए इसका प्रयोग कर सकते हैं। और ये घर के सामने लगा हुआ है। आप भी अपने घर के सामने बगल में कहीं भी इसको लगा सकते हैं। देखिए कितना सुंदर पिंक पिंक कलर। ये इतने बड़े बड़े खिले हैं कि जैसे लगेगा गुलाब का फूल खिला है। पिंक गुलाब का है, लेकिन ये कनेर का फूल है। आप लोग अपने आसपास ज़रूर लगाएं। बहुत बहुत धन्यवाद। वीडियो को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए।